देवास जिले के बागली में लंबे इंतजार के बाद क्षेत्र में झमाझम बारिश हुई। बागली चापड़ा मार्ग पर गुनेरा गुनेरी की नदी पूर हो गई थी, जिससे काफी देर तक आवागमन भी बाधित हुआ। मूसलाधार बारिश से लोगों के घरों में भी पानी भर गया था, जिससे जनजीवन भी प्रभावित हुआ। वहीं समीप ग्राम बहरी की नदी भी पुर होने से ग्रामवासियों को काफी दिक्कत का सामना करना पड़ा। नदी का पुल की ऊंचाई कम होने के कारण थोड़ी देर बारिश होने पर ही रास्ता बंद हो जाता है, जिसके कारण गांव के कई बच्चे जो बागली स्कूल जाते हैं वे स्कूल जाने से वंचित रह जाते हैं तथा उनकी पढ़ाई प्रभावित होती है। इसी प्रकार जो लोग गांव से बाहर नौकरी अथवा व्यवसाय के लिए प्रतिदिन जाते हैं वे भी रास्ता अवरुद्ध हो जाने के कारण नहीं जा पाते हैं और इस कारण उनकी भी नौकरी और व्यवसाय प्रभावित होता है। पुल की ऊंचाई कम होने के कारण लोग अपनी जान को जोखिम में डालकर पुल पर पानी होने पुल पार करते हैं। वैसे लंबे अंतराल के बाद हुई जोरदार बारिश से किसानों के चेहरे जरूर खिल उठे थे। बागली से सोमेश उपाध्याय की रिपोर्ट।